हाय दोस्तों, नमस्कार। मैं हूं आपका दोस्त आरिफ। दोस्तों, आज हम आपको बताने जा रहे हैं चेरी कप सिरप का फुल रिव्यू। दोस्तों, आज हम आपको पूरी जानकारी हिंदी में देंगे चेरी कप सिरप के बारे में। ये सिरप क्या है और किस में काम आता है और इसको हम किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं और इसका क्या साइड इफ़ेक्ट है। तो दोस्तों, हमारे साथ आप बने रहिए और इस वीडियो को लास्ट तक देखिए। और दोस्तों, हमारे वीडियो को आप ज़रूरतमंद लोगों के साथ शेयर कर सकते हैं। तो दोस्तों, अभी तक आप हमारे वीडियो को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ आप हमारे वीडियो को सब्सक्राइब कर सकते हैं। सब्सक्राइब करने के बाद आप बेल आइकन को दबा दीजिए। इससे आपको हमारे न्यू वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले पा सकेंगे दोस्तों। आइए जानते हैं चेरी कप सिरप के बारे में। चेरी कप सिरप 60 ml का आता है और इसका जो पैकिंग है देखने में बहुत अच्छा है, रेड कलर का आता है। और ये चेरी कप सिरप रेनबैक्सी कंपनी इसको बनाती है। ये बहुत फेमस दवा है और ये चेरी फ्लेवर में आता है। इसका स्वाद चेरी फ्लेवर में है। तो ये चेरी कप का जो साल्ट है डेक्सामेथासोन और क्लोराफेनामाइड मेलेट के ये साल्ट है। इसका जो कॉम्बिनेशन है डेक्सामेथासोन 10 mg है और क्लोराफेनामाइड 2 mg है। ये खांसी के लिए बेहतरीन दवा है। अगर आपको 2-3 दिन से अगर खांसी आ रही हो, अगर ठीक नहीं हो रही है तो ये चेरी कप सिरप आप यूज़ कर सकते हैं। ये खांसी के लिए आप सिरप चेरी कप किसी को भी दे सकते हैं, बच्चे को, एलर्ट को। आप ये सिरप को किसी भी व्यक्ति को दे सकते हैं। चेरी कप में 3 साल्ट मिले हैं। ये तीनों साल्ट खांसी कफ के लिए है। खांसी के लिए ये बेहतरीन दवा है। खांसी अगर 3-4 दिन से अगर आपको आता हो, अगर नहीं ठीक हो रही है तो आप चेरी कप सिरप को ले सकते हैं। ये चेरी कप बेहतरीन दवा है। ये हमारे इंडिया में बहुत ही मशहूर दवा है और इसका फ्लेवर भी बहुत अच्छा है। चेरी फ्लेवर में ये सिरप आता है। ये 6 से 12 साल बच्चों के लिए आप 5 से 10 ml तक इसको दिन में 3 बार दे सकते हैं। और 2 से 6 साल के बच्चों के लिए आप 2.5 ml दिन में 3 बार इसको दे सकते हैं। अगर आप किसी डॉक्टर के पास जाते हैं तो ये कप के लिए ज़्यादातर चेरी कप सिरप ही लिखते हैं। इसका रिस्पांस बहुत ही अच्छा है। अगर आप चेरी कप को लेना चाहते हैं तो आसानी से मेडिकल स्टोर पे आप ले सकते हैं। मार्केट में हर जगह अवेलेबल है, इसको आप आसानी से ले सकते हैं। इसका जो 60 ml का MRP है, ये 60 ml का MRP 49 रुपीज़ है और इसका बेहद कम प्राइस है और इसका रिस्पांस बहुत अच्छा है। और ये चेरी कप सिरप आप जब भी लें तो आप एक्सपायरी डेट देख के लें। ये चेरी कप एक्सपायरी भी होता है, इसका एक्सपायरी डेट आप देख के लें। तो दोस्तों, आप चेरी कप सिरप जब भी लें तो अपने डॉक्टर से सलाह के साथ ये चेरी कप सिरप का इस्तेमाल करें। दोस्तों, अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और सब्सक्राइब करने के बाद आप बेल आइकन को दबा दीजिए। इससे आपको हमारी न्यू वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले पा सकेंगे। धन्यवाद दोस्तों।